घने जंगल में हर साल एक खास दिन आता था जिसे सभी जानवर जंगल उत्सव के रूप में मनाते था। इस दिन पूरा जंगल रंग बिरंगा हो जाता था। हाथी मैदान साफ करते, हिरण सजावट करते और बंदर पेड़ों पर झंडियां लगाते था। शेर सभी को मिलकर रहने और प्रेम का संदेश देता था। उत्सव के दिन मोर नाचते, तोते कहानियां सुनाते और भालू मजेदार करतब दिखाते था। नदी के किनारे सभी जानवर मिलकर फल और शहद खाते था। कोई छोटा बड़ा नहीं था, सब बराबर था। शाम को जुगनू चमकते, चांदनी फैलती और पूरा जंगल गीतों ऐसा ही गूंज उठता। यह उत्सव सबको सिखाता है कि एकता और दोस्ती ऐसे ही सच्ची खुशी मिलती है। औषधि जगमगाहट।